अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करनी सारे ठीक ठाक हो सो जिथा सो खैर खैरियत नाल हो। थैंक यू वेरी मच तुसें मेरे चैनल नूं सबसक्राइब कीता। अच्छा इतने थोड़े टाइम विच ना तुसें मेरे चैनल नूं माशाअल्लाह 1K ते लै आए हो। थैंक यू वेरी मच। तुसें नहीं होंदे तां अस नहीं होंदे। तुसें लाइक करदे हो तो सानूं हौसला अफजाई होंदी है कि असीं होर वीडियो बनां। अच्छा एह् सी वैंसडे दी टोन विच गई सां। अच्छा पिछला हफ्ता हो गया मेरा फ़ोन गुमे है, सो प्लीज़ माइंड ना करिए कि मैं काफ़ी वीडियो बनाई सी लेकिन कि फ़ोन नहीं मिलेआ तो ज़ाहिर गल्ल है आई कांट अपलोड देम। अच्छा एह् सी टोन वाले दिन, अच्छा वैंसडे वाला दिन ते इधर माशाअल्लाह मेरी गड्डी खराब हो गई। अच्छा मेरी गड्डी है इंपोर्टेड, असीं खुद ही इंपोर्ट करवाई है। ओह् है ऑटोमैटिक तो उन्होंने कोई हत्थ ही नहीं ला रहा, मैं ला रहा सी ते की होया कि फिर वैंसडे टोन ही रही है तो मेरे हस्बैंड लैके आए घर। फिर मकैनिक नाल उन्दा मसला लो रहा सी कि कोई मकैनिक कोल लोरन तो कोई लभदा ही नहीं सी। फिर थर्सडे जाके गड्डी स्टार्ट हुई है, ओह् जिसलै चान गए तो फिर ओह् फिर बंद हो गई सी। फिर इन्हें क्या किया कि फ्राइडे वाले दिन उसकी रीमअप करवा के वापस ले आए। अच्छा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। अच्छा ये है थर्सडे वाला दिन। इस दिन मैं बनाया सी हस्बैंड के लिए पोश एग, avocado, onions, tomatoes, salt and pepper and lemon juice on a toast। तो फिर थोड़ा जहा सराचा सॉस पाया क्योंकि मेरे को हॉट स्पाइसी जो राजडा च मिलता ना, पता नहीं किदा सी हॉट एंड स्पाइसी सॉस मिलता जिस टर्मरिन सॉस भी लभदा, ओह् नहीं सी फिर घर बिच ना। सो इस वजह तो मैं फिर सराचा सॉस पाया। मैंने सराचा सॉस इतना पसंद नहीं है लेकिन इसमें मज़े ना हो गया सी। फिर दिहाड़ी वास्ते क्योंकि राती शाम नूं दावत सी हस्बैंड दी पार्टी दी, फिर बनाया सी स्टीम रोस्ट चिकन। बहुत ही मज़े की रेसिपी है, बहुत ही जल्दी बनाने की रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। अच्छा इसनूं मैं थोड़ा जिहा चेंज किया अपने मुताबिक। ओबवियसली रेस्टोरेंट में रेड पेपर्स नहीं सी पांदे, मैं रोस्टेड रेड पेपर्स पांदी या नॉर्मल पेपर्स पा छोड़ी ना। लेकिन ये है कि एवरी टाइम हिट। हूँ मैं बनाए सन 7.5 kg बिकॉज मैं पूरी पेटी बनाई सी क्योंकि मेरे माशाल्लाह मैं सी, मेरी भैन सी, मेरी भैन दूसरी भैन सी, मेरी फैमिली सी, दोवां दी फैमिली सी मेरी। सो माशाल्लाह मेरे काफ़ी बंदे सन ना। सो इस वजह से मैं 7.5 किलो बनाए लेकिन माशाल्लाह नाल फिर भी थोड़े जे बच गए सन ओह् ऑमलेट बनाने वास्ते ना। अच्छा ये मसाले ड्राई मसाला पाओ चिकन विच, फिर इसने विच मैं वेट मसाला पाया, उसने विच थोड़ा जा ऑयल, तकरीबन 1.5 कप ऑयल ऑब्वियसली 7.5 kg है। फिर टमाटर, लोज टमाटर्स, रोस्टेड पेपर्स, 1 jar रोस्टेड पेपर्स, गार्लिक, ओनियन एंड coriander। फिर इन्हू स्टीम किया, स्टीम करके जिसलै तकरीबन 30 मिनट लैन फिर उसने बाहर मसाले चिकन नूं बाहर किया, फिर मसाले नूं थोड़ा ड्राई किया। फिर चिकन नूं जिसलै ओवन च पाया उसने थोड़ा थोड़ा मसाला पा के उसकी तकरीबन 10 मिनट जस्ट कलर चेंज करने वास्ते ना, क्रिस्पी लगाने वास्ते। तो फिर ओह् बन गए। तो जो बाकी ना मसाला बचया सी माशाल्लाह ओह् इतना टेस्टी था मटर पुलाव नाल था फैंटास्टिक। क्योंकि पार्टी वास्ते मैं बनाया सी चिकन पास्ता, स्टीम रोस्ट चिकन और मटर पुलाव एंड और चिप्स सैलड एंड चटनी एंड स्टफ लाइक दैट। सो माशाल्लाह पार्टी बड़ी हिट गई है। नॉर्मली तो असीं पिज्जे ले लेने लेकिन इस बारी असीं पूरे होममेड बनवाई है। मेरी भनैया आई गई सी मदद करने वास्ते, पतरी दी वाइफ। सो माशाल्लाह वो आ गई सी मदद करने वास्ते। सो इट्स ऑलराइट। सो फिर सैटरडे वाला दिन है, इस दिन मेरी गड्डी मिल गई सी राती फ्राइडे नूं राती 9:30 बजे, 9:30-10 बजे मिल गई थी। तो फिर सैटरडे ज़ाहिर गल्ल गड्डी होवे तो अस ना जाओ तो हो नहीं सकना। फिर अस जी कुछ शॉपिंग की वापस आई, फिर आंटी पकाई। सो या अच्छा मैं सारे बहुत बहुत दोबारा फिर थैंक यू आखसां कि मेरा चैनल स्टार्ट करने का मकसद सिर्फ यही सी कि मैनू थोड़े जे हेल्थ इशू हो गए सन। हेल्थ इशू ऐसे हो गए सन कि डॉक्टरां नूं कहंदे सन कि शायद मेरे को इतना टाइम ना हो, क्योंकि ऐसी बीमारी दस छुड़ी सी ने कि हुण मैं रिसर्च की तो इतने टाइम वाली नहीं सी कि काफ़ी टाइम हुआ। सो मैं सारी गल्ल मेरी एल्डेस्ट माशाल्लाह 15 है, यंगेस्ट साइड है 3 सालाना। तो फिर मेरे को सी कि शायद मेरे को इतना टाइम ना हो कि मैं उन्होंने 18वीं तक या 16वीं तक या 17वीं तक डोंट नो। बाकी अल्लाह ना रज़ा होनी है, जो मर्जी लिखा हुआ जिस शुरू अच्छा है उस शुरू जाना ओह् असा ना मतलब वी बिलीव था अस मुस्लिम। पर फिर भी एक चीज़ होनी है ना कि माँ वास्ते तो बच्चे छोड़ना तो ज़्यादा तो मुश्किल होनी है। सो फिर मैं क्या किया, मैं सोचा सी कि दसन चैनल तो मैं बनाया
तकनीक तो वीडियो च आ रही सन, लेकिन वो वॉइस ओवर वाली नहीं सन। फिर मैं सोचा कि चलो मेरे बच्चों ने मैं कोशिश कर सालन मतलब कि रोटी पानी सारी चीज़ां करने दी, लेकिन अजे उन्होंने एजुकेशन है वड्डी ने मेरी GCSE मार्क्स हो रहे हैं। तो मैं फिर क्या किया कि मैं सोचा कि चलो मैं इस तरह रेसिपियाँ बना के नाले उन्होंने भला हो जासी, नाले दुनिया दा हो जासी, नाले उन्होंने ये चीज़ याद होसी कि जिसलै वीडियो तक सर उन्हें फील हो सी कि मैं उन्होंने कोल हाँ थोड़ी जी ना। सो इस वजह तो मैं बनाया, लेकिन सब मेरे माशाल्लाह मेरे चैनल में इतना प्यार दिता कि मैं हुन शुक्र अलहमदुलिल्लाह ठीक है, उन्होंने मेरा होल क्लियर देशा, लेकिन मैंने पता नहीं है कि क्या चीज़ सी कि शक पे ना फॉलो अप नहीं करवाया, क्योंकि मैं जो उस चीज़ पर सोचना नहीं चाहती। ठीक हो गया शुक्र अलहमदुलिल्लाह ठीक हो गया, सारियां दी दुआवां सन, मेरे अपने दियां, मेरे भैनों दियां, मेरे भरावां दियां, सारियां दी दुआवां सी। थैंक यू वेरी मच, अल्लाह किसी ने एक बंदे ने तो सुन ली। थैंक यू वेरी मच। तो मेरे चैनल में इतना प्यार दिता कि मेरा दिल करता कि मैं हूँ उसनूं जारी रखा। शुरू तो मेरी हॉबी रही है वीडियो बनाना, वीडियो एडिट करना, इस तरीके नाल मैं शुरू तो ये रहा, लेकिन दिस टाइम माशाल्लाह यू गिवन मी सो मच लव। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी वेरी मच। अच्छा ये सी सैटरडे वाले दिन मैं पिज़्ज़ा बनाया सी। अल्लाह ये माशाल्लाह मैं इसलिए सारा मैथड ऊपर स्क्रीन पर लिख छड़ा, तो माशाल्लाह बड़ी मज़े दी आंडी बनी है। मेरी थोड़ी जी गले की आवाज़ थोड़ी ख़राब है, सो प्लीज़ एडजस्ट कर लीजिएगा। इतनी खुशी सी कि मैं याद ही नहीं रही कि मैं बीमार हुई हाँ। चलो कोई मसला नहीं है, ये मुंडे दी सी, फिर संडे का सारी गला छुट्टी वाला दिन होंदा, मैं जाती अपनी भैन दे, सो मैं आंडी नहीं पकाती। सो ये माशाल्लाह मंडे का, तो मैं फिर ये फ़ोन लिया सैमसंग A14 5G। अच्छा है तो मसलन पहला तो मेरा आईफोन सी, सो जाहिर गल शायद क्वालिटी थोड़ी जी डिफरेंट हुआ आईफोन 13 से, लेकिन फिर भी इतनी नहीं होना चाहिए, क्योंकि कैमरा इसने माशाल्लाह नाइस बहुत चंगा लगे। प्राइस भी इसने रीजनेबल सी, रिव्यू करांगी कुछ दिनों कि कैसा है, मज़े ना या कैसी भी से शायद डिफरेंस पता लग जाए। सारी गल आईफोन 13 तो ये काफ़ी डिफरेंट है, कॉस्ट भी इफेक्टिव है, काफ़ी प्राइस फैक्टर भी डिफरेंट है, लेकिन चलो तकनीक इंशाल्लाह बेहतर कर से अल्लाह।